अरे ये बात। अब क्या चल रहा है? टाइगर श्रॉफ का डांस क्लास चल रहा है। टाइगर श्रॉफ का क्या? हे हैंडसम, इन दोनों को बर्फ में जमा दो। उन्होंने रेड और मेरी बहन को पकड़ लिया, उन्हें बचाना होगा। लेकिन महा हथियार का क्या? वो मेरी बहन है, समझे? मैं उसे बचाने जा रहा हूँ। चक इतना तेज नहीं, इतना तेज नहीं, रुक जाओ। ओए, हो गया? ये कैसे हुआ? तो हुआ यूं कि तुम्हारी वजह से हम पकड़े गए हैं और अब हमारी कुल्फी जमाई जा रही है। बधाई हो। मुझे लगा कि ऐसा करके शायद मुझे रोकोगे? तो लैला मजनू ने सोचा कि यहाँ आकर मुझे रोक लेंगे। लैला मजनू? what? नहीं No, नहीं, no, हम no, तो no, no. दोस्त भी नहीं हैं। हमेशा की तरह घमंडी लड़कों को अकलमंद लड़कियाँ कभी बर्दाश्त ही नहीं होती है ना? है ना? सही तो कहा, तुम अपनी मर्जी के मालिक हो। मैं एक मर्द हूँ और मैं सबको अकेला ही बचाऊंगा। टिपिकल मर्द। आउच, बात तो सही कही आंटी ने। हाँ, लड़की शायद थोड़ी चिपकू थी, शायद इतनी जल्दी सगाई नहीं करनी चाहिए थी उसे। ठीक है। ये किसकी बात कर रही है? हमारी? लगता है ये बात कर रही है मोटी। डेबी, टीवी चालू करो। हाँ, कौन सा वाला? अरे वो वाला जिस पर लाल बटन है। लाल बटन? लाल बटन डेबी। तो मेरा प्लान है कि मैं तुम्हारे पिछड़े हुए फालतू से आइलैंड्स को हटाकर वहाँ बनाऊंगी अपना पर्सनल आलीशान अम्यूजमेंट पार्क। तुम पागल हो। अब मैं सिर्फ अपने बारे में सोचूंगी, और क्यों ना सोचूं? मैंने मेहनत की है और मैं इसके हकदार हूँ, समझे? अब बस इन बर्ड्स और पिग्स को हटाना है। ऐसा मत ग्लेन, जरा नमूना तो दिखाओ है ना। हाँ, पता नहीं है पार्टी की कुर्सी पर कब तक बैठे ओए छछुंदर, मेरे साथ स्मार्ट हो रहा है क्या? ठोको बटन। देखो ये प्यारे बर्ड पिगी आइलैंड पे आए। क्यों बड़े लोग लड़ते समझ नहीं आए। अरे ये क्या था? पिगी आइलैंड। सुनिए सुनिए, आप सबसे अनुरोध है कि आप सब भागो। बर्ड आइलैंड, मेरे मम्मी और डैडी। टेरेंस, बच्चे कहाँ हैं? कहाँ हैं बच्चे? ये क्या हो रहा है? रेड तो हमें बचाने वाला था। बाप रे बाप। बाप रे बाप। मजाक मजाक में मैं साइंटिस्ट बन गया। यस यस। उन आइलैंड्स पर हजारों मासूम बर्ड्स और पिग्स रहते हैं। कितने मौके दिए तुमको भागने के, पर पता नहीं क्यों तुम लोग नहीं भागे। तो हमें पक्का आइलैंड छोड़ने की कोई जरूरत नहीं है। यस पिंकी डिप्पू, आप सब लोग बिल्कुल बेफिक्र रहो, यहाँ से जाने की जरूरत नहीं है। सॉरी। सॉरी नहीं हूँ। मैं बिल्कुल सॉरी नहीं हूँ। सॉरी नहीं हूँ। चलो, बाल बाल बच गए। आहा।